हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं साउंड नॉट वर्किंग या साउंड प्रॉब्लम को कैसे 100% सही करें। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम का, इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद वॉल्यूम पे आना है, आवाज़ को जहाँ से कम ज़्यादा करते हैं और यहाँ से आपको आवाज़ को फुल कर देना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी को फुल कर दिया, इस तरीके से आपको फुल कर देना है। इतना करने के बाद बैक आना है। अब देखिए सेटिंग में ही आपको नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग नाम का, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट का, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपको सबसे नीचे ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन का, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स, रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने पर देखिए रीसेट ऑल सेटिंग हो जाएगा और नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगा। कुछ भी डिलीट नहीं होगा लेकिन आपकी प्रॉब्लम 100% सही हो जाएगी। रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली पे क्लिक करके ओके कर देना है। इतना करने के बाद आपको अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। रिबूट या रिस्टार्ट भी आप कर सकते हैं। अब देखिए आप चाहें तो सेटिंग्स में जाने के बाद ऊपर सर्च बार में क्लिक करके अगर रीसेट लिखेंगे तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग या रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर भी क्लिक करके आप यहाँ से डायरेक्ट रीसेट कर सकते हैं सेटिंग को, कुछ भी डिलीट नहीं होगा और आपकी प्रॉब्लम 100% सही हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप सही कर सकते हैं। तो आज को बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।